तो दोस्तों सीआईएसएफ एचसीएम वालों के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज लेकर आया हूँ वीडियो के अंदर। सीआईएसएफ एचसीएम एएसआई स्टेनो भर्ती 2022-23 के बारे में। तो दोस्तों बड़ी खबर है, आप सभी के लिए एक नोटिस जारी किया गया है। डिपार्टमेंटल नोटिस है, आपका मैं नोटिस भी दिखाऊंगा। आपकी जो टाइपिंग टेस्ट है वो जारी कर दी गई है। 10 जनवरी से कहे जा रहे हैं कि टाइपिंग टेस्ट शुरू होंगे। तो दोस्तों आपका जो रिजल्ट है ये आपको आज ही देखने को मिल जाएगा। और आपको बताने वाला हूँ जो आपकी कट ऑफ है, अगर इतने नंबर आपके बन रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ हैं। आपका टाइपिंग टेस्ट 101% होगा। अगर आप सोचते हो कि इतने नंबर पर आज हम टाइपिंग टेस्ट की तैयारी शुरू कर दें तो सिलेक्शन नहीं होगा। अगर जो बच्चे पीछे तैयारी करते आ रहे हैं, जिनको मैंने बताया था कि जनवरी के अंदर टाइपिंग टेस्ट शुरू हो सकते हैं, तो जनवरी को जिन्होंने जनवरी को टारगेट करके टाइपिंग टेस्ट शुरू किए थे, तो उनका जो सिलेक्शन समझो 101% होगा। क्योंकि कट्टो मैंने बता दी थी, कट्टो मैंने आपको जो गूगल फॉर्म है उसके आधार पर बताई थी कि इतने नंबर आपके बनेंगे। और उसी के आधार पर जो हम डाटा बताते हैं, लगभग 90% हमारा जो डाटा होता है वो बिल्कुल सही जाता है। तो उसी के आधार पर मैंने आपको कट्टो बता दी थी और इसी वीडियो के अंदर भी बता दूंगा। अब इतने नंबर वाले बिल्कुल सेफ हैं। अपनी जो टाइपिंग किया है वो तैयारी थोड़ी और स्पीड में कर सकते हो। तो वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए। प्लस अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों, सब्जेक्ट ये नोटिस की कटिंग है। आपको बता दूं दोस्तों, डिपार्टमेंटल नोटिस है, लगभग आपके सही होते हैं। तो इसके अंदर देखिए लिखा गया है, रिक्वायरमेंट ऑफ द एएसआई स्टेनो एचसीएम मिनिस्ट्रियल 2022 इन सीआईएसएफ कंडक्टेड ऑफ स्किल टेस्ट रजिस्टर। यानी कि जो आपके स्किल टेस्ट, जो आपके टाइपिंग टेस्ट है, उनके बारे में कहा गया है। पोस्ट ऑफ एएसआई स्टेनो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022 सीआईएसएफ इज अंडर प्रोसेस। द नेक्स्ट स्टेज ऑफ रिक्वायरमेंट इज स्किल टेस्ट। जो नेक्स्ट स्टेज है इसका स्किल टेस्ट होना है। और स्टेनोग्राफी, इन दोनों को जो एएसआई है उसका भी और जो एचएम है उसका भी। टेस्ट फॉर एएसआई स्टेनो एंड जो टाइपिंग राइटिंग टेस्ट फॉर हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, द टेस्ट इज प्रोसेस्ड टू बी कंडक्टेड 10/1/2024 एट 10 सेंटर्स। आपको दोस्तों मैं नोटिस है, वो हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है A2Z फोरम 01, उसके अंदर मैं आपको ये नोटिस भेज दूंगा, वहां पे आप देख लेना। 10 इसके नोटिस है, जो 10 नोटिस है वो जारी किए गए हैं। प्रोपोज्ड सेंटर टू कैरी आउट स्किल। तो दोस्तों 10 सेंटर जारी किए गए हैं और जो 10 जनवरी है 2024 से आपके जो टाइपिंग टेस्ट है ये शुरू हैं। अब दोस्तों सबसे बड़ा डाउट, बच्चे सोचते हैं कि फर्स्ट लिस्ट के अंदर अगर हमारा नाम नहीं आया तो भाई आपको मैं बता दूं सेकंड लिस्ट भी इसकी आएगी। लगभग चांसेस है 90% प्लस तक चांसेस है कि इसकी सेकंड लिस्ट भी आपको दी जाएगी। और जो आपको मैं अब कट ऑफ बता देता हूं, उससे अगर आपका थोड़ा भी स्कोर कम है ना, तो आपको जो तैयारी है ये बिल्कुल करनी चाहिए। जो कट ऑफ निकली है गूगल फॉर्म के आधार पर, वो आपको मैं बताता हूँ। गूगल फॉर्म बेस, तो ये कट ऑफ आपके है जनरल कैटेगरी के लिए मैं बताता हूँ, सॉरी जो मेल कैटेगरी है, मेल के लिए मैं आपको ये कट ऑफ बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे लिख देते हैं, जनरल कैटेगरी है, ओबीसी कैटेगरी है, एससी कैटेगरी है, एसटी है और आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है। तो इनके अंदर बात करते हैं, जनरल कैटेगरी से अगर कोई बिलोंग करता है तो उसका सेफ स्कोर रहने वाला है 80 प्लस तक। अगर इससे 5 नंबर भी कम है ना, तो सभी में से 5 नंबर कम कर लेना, तो वो आपका सेफ स्कोर रह सकता है सेकंड लिस्ट वालों के लिए भी। तो ये तो आपका रहा फर्स्ट लिस्ट के लिए और ये रहा आपका सेकंड लिस्ट के लिए। तो आप देख लेना दोस्तों। ओबीसी के अंदर बात करें तो 70 प्लस पर है और -5 सेकंड लिस्ट के लिए है। एससी की बात करें तो ये है, सॉरी दोस्तों ये गलत हो गया, यहाँ पे 70 नहीं है, ये यहाँ पे 78 है, ये 78 प्लस है। और जो एससी कैटेगरी की बात करें तो इसका है 72 प्लस तक और -5 है जो आपका सेकंड लिस्ट के लिए। एसटी की बात करें तो 66 -5 जो सेव स्कोर है सेकंड लिस्ट के लिए। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 70 प्लस तक है, ये भी प्लस है, और -5 आपका सेकंड लिस्ट के लिए। अब दोस्तों रिजल्ट को लेकर काफी ज्यादा बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि इसका रिजल्ट कब तक आएगा। तो दोस्तों आपको मैं एक चीज बता दूं, अभी तक इन्होंने रिजल्ट नहीं दिया है। आपकी 10 जनवरी से आपके टाइपिंग टेस्ट भी शुरू है, एडमिट कार्ड का भी कोई अता पता नहीं है। तो आपको बताऊं दोस्तों, लगभग चांसेस ये है कि आपके जो टाइपिंग टेस्ट ये आगे हो सकते हैं। 15 या 20 जनवरी तक आपके टाइपिंग टेस्ट जा सकते हैं और रिजल्ट आपको जो है दिसंबर के अंदर ही देखने को मिलेगा। यानी कि दिसंबर के अंदर ही आपका रिजल्ट आने वाला है, दिसंबर से ज़्यादा का टाइम नहीं लगेगा। अगर 10 जनवरी से पक्का ये जो टाइपिंग टेस्ट करवाएंगे ना, तो आपका रिजल्ट आज या कल तक आ जाएगा। आज शाम तक आने के चांसेस पूरे हैं, क्योंकि डिपार्टमेंटल नोटिस आज ही इनका हमें देखने को मिला है। तो आज ही लगभग इनके जो रिजल्ट है वो देखने को मिल जाएगा। और रहे जो टाइपिंग टेस्ट है, जो
स्किल टेस्ट होगा आपका। स्किल टेस्ट के लिए जो टाइपिंग टेस्ट होंगे तो उसके जो एडमिट कार्ड है आपको लगभग हम कह सकते हैं कि जनवरी जनवरी 5 या 4 जनवरी तक आपको जो इसके टाइपिंग टेस्ट के जो एडमिट कार्ड रहेंगे वो देखने को मिल जाएंगे। जैसे इसके एडमिट कार्ड या फिर कोई भी नोटिस, कोई भी रिजल्ट से रिलेटेड कोई भी लिंक जारी किया जाता है तो हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसके अंदर हम आपको सबसे पहले अपडेट करेंगे। तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। इसके अलावा दोस्तों आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।